अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया के दोस्तों, यूट्यूब फॉलोअर्स। ये देखें, ये अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ा मोजज़ा है जी। ये देखें, इतना खूबसूरत दरख्त हमने नहीं लगाया जी, ये खुद रो पैदा हुआ है। ये देखें, इसकी जड़ें देखें, अभी बाहर हैं और ये मिरेकल है जी। ये देखें कितना खूबसूरत दरख्त है, इंतहाई प्यारा और ख़ूबसूरत दरख्त है। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है जी। अल्लाह ने अपनी वदानियत को बताया है जी। फ़ब ये आला रब कुमात कज़ेबान। ये देखें आप, सुभान तेरी कुदरत। ये देखें आप, इसकी जड़ देखें आप। ये थैंक यू फॉलोवर्स, यू आर सो नाइस।